कफ सिरप्स का ओवर यूज क्यों किया जाता है? अक्सर माता पिता अपने बच्चों की खांसी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और ओवर द काउंटर यानी किसी भी मेडिकल पर जाकर खांसी की कोई भी दवा लेकर अपने बच्चे को दे देते हैं और किसी भी डॉक्टर की सलाह लेना जरूरी नहीं समझते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि 90% बच्चों के अंदर खांसी वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, जो अपने आप 5 से 7 दिन में ठीक हो जाती है। इसलिए हर बार खांसी की दवा देना जरूरी नहीं है। खांसी की दवा की जगह हम कुछ घरेलू उपाय काम में ले सकते हैं, जैसे बच्चे को गुनगुना पानी या सूप पिलाएं, ह्यूमिडिफायर का यूज करें और बच्चे को भाप दें। 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए उन्हें शहद देना भी लाभकारी हो सकता है। सलाइन नेजल ड्रॉप्स का इस्तेमाल करें। बच्चे को पूरी तरह आराम करने दें और उसे पूरी तरह से हाइड्रेटेड रखें, पानी पिलाते रहें। ये सभी तरीके बिना डॉक्टर के सलाह से ली गई कफ सिरप से कहीं ज्यादा सुरक्षित हैं।